हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे हम किसी भी पीसी या लैपटॉप के ड्राइवर्स कैसे डाउनलोड करें। ठीक है फ्रेंड्स। तो विंडो तो मैं आपको अपनी पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, जिसमें विंडो इंस्टॉलेशन का बताया कि विंडो इंस्टॉल कैसे करते हैं। उसमें मैंने विंडो डाउनलोड का ही बताया है। तो मैंने ड्राइवर का नहीं बताया, तो इस वीडियो में ड्राइवर का बताऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, कि आप डेल के, एचपी के, लिनोवो के, asus के किसी के भी ड्राइवर कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स। उसके लिए आपको डेल की वेबसाइट में चल जाना है। जैसे फिलहाल मैं भी डेल का बताता हूँ, डेल ड्राइवर लिखते हैं। ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको डेल ड्राइवर लिखना है, और ऐसे ही अगर आपको जिसके भी ड्राइवर चाहिए, जैसे एचपी के चाहिए तो एचपी ड्राइवर्स लिख लेना है। ठीक है फ्रेंड। और ये इसकी वेबसाइट में चल जाना है। ठीक है फ्रेंड, ये भी वही है, ऑफिशियल एचपी ड्राइवर एंड सॉफ्टवेयर डाउनलोड। ठीक है फ्रेंड। और ये है आपकी डेल की। मैं आपको डेल का बताता हूँ कि मेरे पे इस टाइम डेल का पीसी है। ठीक है फ्रेंड। तो इसके लिए आपको सर्विस टैग नंबर चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स। तो सर्विस टैग नंबर कैसे दिखता है मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड। ठीक है। तो सर्विस टैग नंबर इस टाइप का दिखता है फ्रेंड। किसी भी आपके पीसी वगैरह में इस टाइप का होगा सर्विस टैग नंबर, उसमें लिखा होगा। ये लैपटॉप का फ्रेंड पीसी के सीपीयू में लिखा रहता है, उसके पीछे लिखा होगा। ठीक है फ्रेंड। तो ये कुछ इस तरह दिखता है। ठीक है फ्रेंड, ये सर्विस टैग नंबर ये दिख रहा है आपको फ्रेंड। ये देखिए फ्रेंड, ये इस तरह का। आप इसका नहीं डालोगे या मेरा भी नहीं डालोगे, तो अगर आप इसका डालोगे या मेरा डालोगे तो उस वो आपको दूसरे पीसी के ड्राइवर डाउनलोड करवाएगा फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, आपको अपना ही डालना है नेट से। मतलब अगर आपको इसमें दिख नहीं रहा है तो मैं आपको दूसरा मेथड बताता हूँ, पर किसी और का ना डालें तो ड्राइवर सही से काम नहीं करेंगे। ठीक है फ्रेंड। तो एक मेथड जो होगा, अगर आपके सर्विस टैग नंबर था, आप यहाँ सर्विस टैग नंबर डाल के सर्च करेंगे। दूसरा, अगर आपके उसमें मिट गया है या आपको पता नहीं चल रहा है, तो आपको ये डाउनलोड करना है। ठीक है फ्रेंड, डाउनलोड इंस्टॉलेशन। ठीक है, ये क्विक सपोर्ट का रहता है, ये इनका, ये डेल वालों का ये छोटा सा एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करवाएगा। ठीक है फ्रेंड। इसमें दिखा देता हूँ आपको, ये इसने डाउनलोड करवा दिया। ठीक है फ्रेंड। अगर आप इसे इंस्टॉल करना है बस। ठीक है फ्रेंड। ये देखिए फ्रेंड, आपको उसकी डबल क्लिक करके इंस्टॉल करना है। एक छोटा सा सॉफ्टवेयर होगा। ठीक है फ्रेंड। तो ये आपके सिस्टम को स्कैन करता है। ठीक है फ्रेंड। ये आपके सिस्टम को स्कैन करेगा और आपके उसमें जो जो ड्राइवर नहीं है उस सब ड्राइवर बता देगा। ठीक है फ्रेंड्स। तो मेरे पे सर्विस टैग नंबर है, तो मैं सर्विस टैग नंबर डाल देता हूँ अपना। ठीक है फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप जो सर्विस टैग नंबर डाल दोगे तो आपके उसमें ऐसे दिखाने लग जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स। ये छोटा सर्वे आ रहा है फ्रेंड्स, आप लेना चाहो तो ले सकते हो, कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, तो ये हमारे सिस्टम का नाम होता है, और ये हमारा सर्विस टैग नंबर है, और ये एक्सप्रेस सर्विस कोड होता है, और ये हमारी एक्सपायरी डेट आती है। ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पे आप निक नेम वगैरह डाल सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप इसमें क्या क्या कर सकते हो मैं आपको बता देता हूँ। इवन तो इसमें आपकी ओवरव्यू में आपकी सिस्टम के बारे में दिखाता है। यहाँ पे थोड़ी बहुत आपकी डिटेल दिखाएगा, लोकेशन वगैरह। ठीक है फ्रेंड, ये डायग्नोस्टिक है। अगर आपके सिस्टम में कोई प्रॉब्लम वगैरह आ रही हो तो ये सिर्फ बताता है कि ये देखिए फ्रेंड, कि उसे फिक्स कैसे करना है। ठीक है, अगर इसके उसमें होता है कि मतलब सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम थी, फिक्स कर लेता है, हार्डवेयर की भी कर लेता है। ठीक है फ्रेंड, बट आपको बता भी देता है। अगर आपके उसमें जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका डीवीडी राइटर नहीं चल रहा है। ठीक है फ्रेंड, ये बता देगा कि आपका डीवीडी राइटर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ठीक है फ्रेंड। या कोई और प्रॉब्लम होती है, जैसे आपकी बैटरी की प्रॉब्लम होती है, उसे बता देता है कि क्या कहता है आपके उसमें बैटरी की प्रॉब्लम है। ठीक है फ्रेंड, यहाँ से ये क्विक वाला होता है, 10 मिनट में हो जाता है, और शो करने में मिनिमम 1 घंटा लगता है ये फ्रेंड। इवन ये पूरा डायग्नोस्टिक करता है, ये शॉर्ट में करता है फटाफट। ठीक है फ्रेंड। और जो हमारा तीसरा है वो है हमारा ड्राइवर, जिसके बारे में हमने बात की थी। ठीक है फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, ये यहाँ पे दिखा रहे हैं कि क्या बोलते हैं, ये इसमें नॉट विंडो 11 नॉट नॉट सपोर्ट है, पर हमने फिर भी विंडो 11 इंस्टॉल कर रखी है। मेरी एक वीडियो में है कि मैंने विंडो इंस्टॉल कैसे की है। ठीक है फ्रेंड, मतलब जिन पीसी में सपोर्ट नहीं है, आप उनके उसमें विंडोज 11 कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड। तो वो भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक दे दूंगा। ठीक है फ्रेंड, अगर आपको वहां से देखनी है तो आप देख सकते हो। ठीक है फ्रेंड।
मेन तो हमारे चाहिए काम है, तो यहाँ पे हम फाइंड डिवाइस पे क्लिक करना है। डेल ड्राइवर्स पे जाना है, फाइंड डिवाइस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको विंडो लॉन्च करो तो विंडो 10 11 तक एक जैसी चलती है फ्रेंड, 10 और लॉन्च, ठीक है फ्रेंड। और 8 इस्तेमाल करो तो ये आपको बता देगा फ्रेंड्स आपके सिस्टम में कौन कौन सी वो है विंडो चलती है, ठीक है फ्रेंड। ये उसी के सिस्टम के हिसाब से कराएगा, ठीक है फ्रेंड। और ये आपके वो है सारे देखने हैं, सिस्टम बायोस के आपको देखना है, ठीक है फ्रेंड। और यहाँ पे आपकी कैटेगरी वगैरह जो भी इसका दिखा रहा है, तो ये इसका हमें इसका देखना है, ठीक है फ्रेंड। तो आपको इसमें क्लिक करके आपको सारा वो दिखा देगा, आपको एप्लीकेशन डाउन करने कैटेगरी वगैरह सब डाउन बता देगा, ठीक है। और यहाँ पे भी आपको दिखा देगा कि आपकी सेट क्या करना है, जैसे आपके ऑडियो के ड्राइवर आपको ऑडियो में जाना है तो ये खाली ऑडियो के ड्राइवर दिखाएगा आपको। तो आपको यहाँ पे क्लिक करके इसे डाउनलोड करना है, आपको साइज वगैरह यहाँ दिखा देगा अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे, ठीक है फ्रेंड। और जैसे आपको दिखाने हैं फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपको माउस के दिखाने, तो माउस की ये रहा, जैसे आपका ये जिसमें बीच का स्क्रॉल घुमा रहे हैं काम कर रहा है, अगर ये काम नहीं कर रहा है तो आपको माउस के ड्राइवर इंस्टॉल करने पड़ेंगे, ठीक है फ्रेंड। तो आपका स्क्रॉल काम करने लग जाएगा, पर आपको अपना सर्विस टैग नंबर ही डालना है फ्रेंड। इसे और जो उसके करोगे डाउनलोड तो वो सही नहीं होगा, वो और ही खराब हो जाएगा। इवन तो आपको 13 MB का आपको यहाँ से डाउनलोड पे खाली डाउनलोड पे क्लिक करना है, और जैसे मैंने क्लिक कर दिया है तो आपको सीधे डाउनलोड पे लेके चल जाएगा, ठीक है। ये स्टार्ट भी हो गया, इवन तो यहाँ से आप जितने भी आपके सिस्टम के साइड ड्राइवर आप डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पे क्लिक करना है, अब यहाँ पे एंटी रखोगे तो साइड डाउनलोड ड्राइवर डम बता देगा आपको, जैसे कि ये सब दिखा रहा है, ये सब है, जैसे और भी बहुत सारे हैं। अब मतलब कंप्लीट आपके सारे ड्राइवर होंगे, जैसे हार्ड डिस्क का ड्राइवर है, जैसे AMD का ग्राफिक कार्ड है कार्ड ड्राइवर है। इवन अगर आपके उसमें ग्राफिक कार्ड लगाया और आपके उसमें ड्राइवर इंस्टॉल नहीं है तो आपका ये काम नहीं करेगा फ्रेंड। आपके उसमें ग्राफिक कार्ड भी इंस्टॉल होना चाहिए, ड्राइवर भी इंस्टॉल होना चाहिए, तभी जाके काम करेगा आपके उसमें ग्राफिक कार्ड। इवन ये भी उसी का ड्राइवर है, इवन और ये डबल डबल नहीं है फ्रेंड, ये दूसरा ड्राइवर है, ये दूसरा है, इवन। और ये वेस्ट ये आपके उसका हार्ड डिस्क का ड्राइवर है, इवन। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई फ्रेंड। अगर कोई डाउट होगा तो कमेंट कीजिए फ्रेंड। ओके फ्रेंड, थैंक्स फॉर वॉचिंग।